हेलो गाइज, मार्टेल मैकेनिकल यूट्यूब में आपका स्वागत है। तो गाइज देखिए, मेरे पास आई है एक हीरो पैशन प्रो बाइक। तो गाइज ये गाड़ी में यही प्रॉब्लम है। आप देख सकते हो ये ऐसा साउंड आ रहा है। ये साउंड किसका है? तो गाइज मेरा वीडियो पूरा एंड तक देखना है, ये साउंड किसका आ रहा है। तो गाइज मैं स्टार्ट करता हूँ अब। तो गाइज सबसे पहले उसका क्लच कवर है ओपन करना है। तो उसका जो पूरा 8 mm का बोल्ट है उसका पूरा बोल्ट ओपन करना है। तो मैं 8 mm का टीपाना लेकर ये सारा बोल्ट उसका खोल दूंगा और उसके बाद वो प्रॉब्लम है ये आपका दिखाऊंगा। ये प्रॉब्लम आपको कभी देखने को मिल नहीं पाएगा। और चलती हुई गाड़ी में जो ऐसा साउंड आने लगा तो आपको समझिए कि यही का ही साउंड आ रहा है। तो गाइस पूरा वीडियो एंड तक देखना है। जो ऐसा प्रॉब्लम मोटरसाइकिल में ज़्यादा आता है। तो गाइस ये देखिए, मैं क्लच कवर ओपन कर रहा हूँ। इसको पूरी तरह इस तरह हिला के बाहर निकालना है। तो गाइस देखिए, ये मैं उसका क्लच कवर ओपन किया है। तो ये पैकिंग भी निकाल दिया है और ये है उसका वेट। तो गाइस देखिए, ये वेट उसका खुल गया है। अब देखिए कितनी सिपले है। तो उसमें नट आती है और नट खुल गई है। तो गाइस देखिए, वेट को मैं बाहर निकालता हूँ। ये है उसका वेट। जो वेट खुलने के बाद ऐसा साउंड आता है, अब देखिए। तो ख़ास ये ध्यान रखना, आपको लगता है कि कहीं क्रैंक की साउंड आती है, कहीं मैकेनिक भाई बोलते हैं कि बेरिंग की आवाज़ आती है। सारे प्रॉब्लम आता है इस गाड़ी में। तो गाइस सबसे पहला ये वेट का जो कवर है उस पर 4 स्क्रू लगा हुआ है। ये स्क्रू को मैं ओपन कर दूंगा। और देखिए जो चार स्क्रू लगा है, स्क्रू में ओपन कर रहा हूँ। तो गाइस ये वेट खोलने का कारण यही है कि उसकी जो नट है वो लूज हो गई है, इसीलिए वो वेट बार खुल गया है। तो गाइस ऐसी गलती मत करना। देखिए आपको मैं दिखाता हूँ पास आकर। देखिए ये नट है उसकी। देखिए गाइस ये नट उसकी खुल गई है, इसीलिए वेट खुल गया है। और इसी का साउंड था जो आपने पहले दिखाया था, ये साउंड आ रहा है। तो गाइस ये साउंड को मैं कर फिर से लगाऊंगा। देखिए एक वेट को इस तरह लगा देना है और जो वॉशर आता है सबसे पहले लगाना है। और वो है उसके नट। पहले जो जिसने खोली है वे नट उस पर चिजल का उपयोग किया है। गाइस देखिए ये उस चिजल का फटका मार दिया है। चिजल का फटका गाइस मत मारना, क्योंकि क्रैंक बैंड हो सकती है। तो यही है उसका पुलर नट का, उसका उपयोग करना चाहिए आपको, क्योंकि चिजल का फटका मारने से क्रैंक बैंड होती है और आपके गाड़ी में वाइब्रेशन का प्रॉब्लम हो सकता है। तो गाइस ये पुलर लेके मैं नट सारे फिट कर दूंगा, क्योंकि फिर से वो नट खुल ना जाए, इसीलिए उसे पूरी तरह टाइट कर देता हूँ। गाइस देखिए ये मैंने नट को टाइट कर दिया है। और इसका सील भी चेक कर लेना चाहिए उसका कवर का, वेट का। और ख़राब है तो नया डाल देना चाहिए। ये है उसका कवर और इस कवर को इस तरह फिट कर देना चाहिए। और जो ये है उसका 4 स्क्रू, तो ये कवर स्क्रू को भी इसी तरह फिट कर देना चाहिए। और स्क्रू आते हैं और स्क्रू ड्राइवर की मदद से उस स्क्रू को भी टाइट कर देना चाहिए। तो गाइस आपने देख लिया साउंड किसका आ रहा था। ये साउंड उस वेट का ही आ रहा था। तो इंजन में किसी प्रकार से साउंड आ रहा है, क्रैंक का आवाज़ आ रहा है, बेरिंग का आवाज़ आ रहा है और वेट का आवाज़। लेकिन गाइस सभी साउंड अलग अलग तरीके से आता है। तो गाइस ये है उसका क्लच कवर। तो फिर से मैं उसको लगा देता हूँ। तो गाइस ये पूरा वेट मैंने फिट कर दिया है। उसके बाद वो क्रैंक क्लच कवर में फिट कर रहा हूँ। तो गाइस पूरी तरह मैं लगा देता हूँ। और ये उसका सबसे लंबा बोल्ट, ये दूसरा बोल्ट। और पूरा
जो बोल्ट आपने ओपन किया था वो लगा देना है। तो ये पूरा बोल्ट में लगा देता हूँ। तो गाइस जैसे सारा वीडियो आपको देखना है तो हमारे चैनल को पूरी देखना है और सब्सक्राइब कर देना है, लाइक कर देना है। इसके टू व्हीलर की बाइक के सारे रिलेटेड वीडियो आपको मिलने पाएगा। तो गाइस यही था प्रॉब्लम, आपने देख लिया। चलती हुई गाड़ी में आपको प्रॉब्लम आने ऐसा साउंड आने लगे तो समझ लेना कि उसके अंदर जो वेट आता है वो खुल गया है और इसका जो साउंड आ रहा है इसी तरह साउंड आता है। तो गाइस ये पूरी तरह मैंने फिट कर दिया है। अब देखिए उसका साउंड किस तरह बदल जाता है। वेट तो मैंने फिट कर दिया। तो गाइस देखिए ये गाड़ी मैंने स्टार्ट करता हूँ, देखिए उसका साउंड एकदम बदल गया।